देखो क्या है कि ये क्या है, तुलसी का प्लांट है, लोगों के घर घर में लगा हुआ है, परंतु क्या है कि इसका कोई सही ढंग से मेडिसिन यूज नहीं करता। इसलिए क्या है, घर घर के अंदर जुकाम खांसी इम्यूनिटी की कमी रहती है। मेरे कहने से इसको आप घर में यूज करना स्टार्ट कर दें। इसके 4-5 पत्ते जब चाय बनाते हैं उसमें आप डालना स्टार्ट कर दें। यदि जुकाम खांसी रहता है तो 4-5 इसके पत्ते प्लस क्या काली मिर्च 3-4 और छोटा सा अदरक का टुकड़ा रेगुलर लेना स्टार्ट कर देंगे, आपको जुकाम खांसी में फायदा मिलेगा। यदि इम्यूनिटी की कोई समस्या रहती है, इसके 4-5 पत्ते लें, पानी 1 लीटर पानी में उबालें और इस पानी को छानकर दिन में 3-4 बार पिएं, तो आप देखेंगे यदि आपकी कोई ऐसी प्रॉब्लम रहती है उसमें आपको जबरदस्त फायदा मिलेगा।